So I want to start with this particular work, that is the Don't Quit. So I am getting a lot of phone calls from the students, especially who are appearing in the 2020, and they are like kind of considering, sir, should I quit this attempt? I'm not feeling well and I'm not feeling confident. Sir, what should I do? So one thing I want to say, this is a marathon. And in the last leg of the marathon, it always feels so heavy. We always feel ki sir bahut zyada burden ho gaya hai. Abhi sir, I can't bear this, right? It's very, very difficult to bear this burden, right? It seems so heavy. Pure room mein book open hui padi hai. When I start studying economy, then I feel ki current affair miss ho raha hai. When I start reading current affair, I feel ki टेस्ट पेपर मैंने प्रैक्टिस नहीं किया है. व्हेन आई प्रैक्टिस टेस्ट पेपर, देन आई फील सर सी सेट नहीं हो रहा है. सो वन थॉट दैट कम्स टू माइंड इज कि सर लेट मी ड्रॉप दिस ईयर, नेक्स्ट ईयर आई विल गिव माय बेस्ट. सो लेट मी टेल यू, यू विल नेवर फील कॉन्फिडेंट इनफ, यू विल नेवर फील कॉन्फिडेंट इनफ दैट आई एम गोइंग टू क्वालिफाई दिस ईयर ओनली, राइट? दिस कॉन्फिडेंस इज नॉट नेवर गोइंग टू कम बिकॉज सिलेबस इज सो मच. बट there is one thing that you can be very much sure about, what is the level of your preparation. If you have prepared for a sufficient time, if you have followed the standard procedures, if you have followed the standard books, if you have practiced the tests, then you should not worry. Theek hai, jo hoga dekha jayega. At this point of time, only one thing I can say, don't quit, right? So let me go through this work. When things go wrong, as they sometimes will, har kisi ki life mein hota hai, meri life mein bhi hota hai, right? When the road you are trudging seems all uphill, when the funds are low and the debts are high, matlab time bahut kam hai, syllable bahut zyada hai, theek hai, and you want to smile but you have to sigh. मन तो कर रहा है कि स्माइल करूं, घूमने जाऊं, दोस्तों के साथ मस्ती करूं, लेकिन नहीं कर पाता. When care is pressing you down a bit, rest if you must, but don't you quit. This is very, very important. I will surely highlight this portion. Rest if you must, but don't you quit. आप रेस्ट कर लीजिए, कोई बात नहीं है. एक दिन कंप्लीट रेस्ट, कोई बात नहीं है, लेकिन क्विट नहीं करना है. डोंट थिंक अबाउट क्विटिंग द एग्जामिनेशन, राइट? लाइफ इज स्ट्रेंज विद इट्स ट्विस्ट एंड टर्न्स. हमेशा रहेंगे, एग्जामिनेशन में ही नहीं, हमेशा रहेंगे. एज एवरी वन ऑफ अस समटाइम्स लर्न्स एंड मैनी फेलियर कम्स अबाउट, व्हेन ही माइट हैव वॉन हार्ड ही स्टक इट आउट. डोंट गिव अप दो द पेस सीम्स स्लो. So this is also very important. When he might have won higher, had he stuck it out. अगर वो वहां पर रुक गया होता तो जीत जाता. Don't give up though the pace seems slow. आपको लग रहा होगा कि सर सुबह से मैंने कोई पढ़ाई नहीं की, आज तो कुछ स्टडी नहीं हुई है मेरी, एक सिर्फ पेपर मैंने प्रैक्टिस किया है, थोड़ा सा रिविजन हुआ है, बट एटलीस्ट यू आर इन द रेस. आप रेस में तो हो के नहीं हो. So pace might be slow, don't worry. You may succeed with another blow. तो आपको पता है हथौड़ा, हिंदी में हथौड़ा बोलते हैं, इंग्लिश में क्या बोलते हैं उसको? What do you say in English? I just forgot the word. हथौड़े को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? You can type in the chat box. So जो लोहार होता है, the iron person, he keeps hitting the target very hard, and इट इज नॉट कि फर्स्ट वार में, फर्स्ट चोट में ही उसका जो टारगेट है वो ब्रेक हो जाएगा, राइट? एट सम पॉइंट ऑफ टाइम आफ्टर यूजिंग सो मच ऑफ हिट्स या हैमर, एग्जैक्टली हैमर. सो आफ्टर यूजिंग हैमर फॉर सो विद सो मैनी यू नो एफर्ट, एट वन पॉइंट ऑफ टाइम द टारगेट विल ब्रेक. सो सिमिलरली यू नेवर नो कि आपके किस
अटेम्प्ट में आईएएस आप बन जाओ, और ये अटेम्प्ट यही होने वाला है, कौन जानता है, इसी प्रीलिम्स में इसी मेंस में आप क्वालिफाई करने वाले हो, इसी साल आप आईएएस बनने वाले हो, कौन जानता है। सक्सेस इज फेलियर टर्नड इनसाइड आउट, द सिल्वर टिंट ऑफ द क्लाउड्स ऑफ डाउट, एंड यू नेवर कैन टेल जस्ट हाउ क्लोज यू आर। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, आपको नहीं पता कि आप कितने क्लोज हो। यू माइट बी थिंकिंग कि सर मेरी प्रिपरेशन कुछ अच्छी नहीं है इस बार, बट यू नेवर नो कि आप ऑलरेडी प्रीलिम्स क्वालिफाई करने लायक हो। इट इज जस्ट दैट यू हैव टू स्टिक इन द रेस, आपको सिर्फ रेस में बने रहना है। जस्ट बी अलाइव फॉर नेक्स्ट 20 डेज, सिर्फ अगले 20 दिन जिंदा रहना है आपको, एंड यू विल क्वालिफाई द एग्जामिनेशन। इट मे बी नियर व्हेन इट सीम्स सो फार, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको लग रहा है कि सर बहुत बहुत दूर है अभी टारगेट, नहीं पता अभी क्या होने वाला है, बट यू आर वेरी वेरी क्लोज टू द टारगेट नाउ, यू हैव डन एनफ, आपने बहुत प्रिपरेशन कर ली है, यू हैव प्रिपेयर्ड फॉर ईयर्स, यू हैव वर्क्ड ऑन योर मिस्टेक्स, यू हैव प्रैक्टिस लॉट ऑफ एमसीक्यूज, यू आर वेरी नियर, वेरी क्लोज टू द टारगेट। सो स्टिक टू द फाइट व्हेन यू आर हार्डेस्ट हिट। तो जब मैराथन होती है, यू नो मैराथन, सो when target is, suppose this is the target and the marathoner is running, at this point of time, you know, it is very very difficult to carry on, very very difficult. I mean, your body is paining, don't want to run, you are feeling exhausted, right? So as if life is very very hard. So bahut sare logon ki zindagi mein abhi jo log prelims 2020 mein prepare ho rahe hain, एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, दे आर फीलिंग एग्जैक्टली द सेम थिंग, दैट सर इट इज वेरी वेरी डिफिकल्ट टू कैरी ऑन। सो स्टिक टू द फाइट व्हेन यू आर हार्डेस्ट हिट, इट्स व्हेन थिंग्स सीम वर्स्ट दैट यू मस्ट नॉट क्विट। दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, दिस इज माई फेवरेट, इट इज व्हेन यू थिंक व्हेन थिंग्स सीम वर्स्ट दैट यू मस्ट नॉट क्विट। जब आपको लगे ना कि सर अब तो मेरी गारंटी है, इस बार तो मेरे पेपर में भी मार्क्स नहीं आ रहे, मेरा रिवीजन भी नहीं हुआ, करंट अफेयर भी नहीं हो रहा है सर, मेरा सी सेट भी नहीं हो रहा है, आप श्योर हो जाओ कि इस बार तो आपकी प्रिपरेशन अच्छी चल रही है, ठीक है, डोंट क्विट, एटलीस्ट बी इन द रेस ना। अभी 4th अक्टूबर आया थोड़ा ही है, अगर आप अभी से छोड़ दोगे, अभी से गिवअप कर दोगे तो कैसे काम चलेगा। फॉर ऑल द सैड वर्ड्स ऑफ टंग और पेन, द सैडेस्ट आर दीज, इट माइट हैव बीन, कि काश मैंने ये कर लिया होता, काश मैंने सिर्फ 2 हफ्ते और अपने आप को मैनेज कर लिया होता और ये एग्जाम मेरा होता, ठीक है, तो वो सिचुएशन नहीं आने देनी है। आर यू गेटिंग समथिंग माय फ्रेंड्स, इज इट वर्थ वाइल, डिड यू गेट समथिंग फॉर यू, प्लीज से इन द चैट बॉक्स एंड देन वी विल स्टार्ट द सेशन। आई हैव बीन गेटिंग लॉट ऑफ फोन कॉल्स फ्रॉम द स्टूडेंट्स, लॉट ऑफ यू नो रिक्वेस्ट, सर अभी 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 मुश्किल हो रहा है सर, अभी कैरी करना मुश्किल हो रहा है, अभी मन नहीं कर रहा पढ़ने का सर, इस बार छोड़ देता हूं, नेक्स्ट ईयर पढ़ेंगे सर, नेक्स्ट ईयर आईएएस बनके दिखाएंगे। एंड आई ऑलवेज से नो, दिस इज द टाइम, राइट, एक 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 सॉन्ग है ना, इट्स माई टाइम, हाँ यस, इट्स माई टाइम, उस सॉन्ग को सुनो, सर मेरा टाइम तो यही है, यही इसी साल मुझे आईएएस बनना है, इसी साल मुझे प्रीलिम्स मेंस सब कुछ क्वालिफाई करना है, ठीक है, तो इट्स माय टाइम, से ओनली वन थिंग, इट्स माय टाइम, यही मेरा टाइम है, कोई और टाइम नहीं आने वाला। एंड ऑलवेज से दिस इन योर लाइफ, पूरी लाइफ में हमेशा बोलना है, दिस इज माय टाइम, दिस इज माय टाइम, दिस इज द बेस्ट टाइम टू डू एनीथिंग आई वांट टू डू, राइट।